भाई ये ऑस्ट्रेलियन तोते देखो, ये लाल आँख वाला है, ये भी बच्चा है। ये देखो लाल आँख का। मेरी वीडियो देखो तो लाइक करो और बेल लाइक करो और फॉलो करो। अच्छे अच्छे नस्ल के परिंदे आपको दिखाने, अच्छे अच्छे नस्ल के परिंदे आपको दिखाने, बीमारी के मुतालिक आपको बहुत कुछ बताना है। और कमेंट में माशाअल्लाह लिख देना।